इसे बनाना इतना आसान है ना कि कोई भी बना सकता है, और बारिश के मौसम में तो इसे खाने का अपना अलग ही मज़ा है। तो मैंने 1 कप बेसन के साथ ले लिया है जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, अजवाइन और टेस्ट के हिसाब से नमक, और 2 बड़े चम्मच मैंने एकदम गर्मा गर्म तेल डाला है। तेल वही ले लेना जिसमें पकौड़े फ्राई करने वाले हैं। फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पकौड़े का मिक्सचर अच्छी तरह से तैयार कर लेंगे। पानी ना थोड़ा थोड़ा डालकर ही मिक्स करना, इससे ना लम्स नहीं बनेंगे। फिर हमने जो पालक की पत्तियां ली थी उसे हम सीधा बेसन में डिप करके डाल देंगे गर्मा गर्म तेल में, और अलट पलट कर दोनों साइड से फ्राई करके इसे निकाल लेंगे और इसे एकदम तीखी तीखी चटनी के साथ सर्व